हेलो, गुड मॉर्निंग गाइस, प्रेज द लॉर्ड। तो ये है आज का हमारा काढ़ा जो डिफरेंट है। एक तरह ये चाय के समान ही है और इसमें हमने थोड़ी चीज़ें डिफरेंट डाली है, जो अजवाइन है और पत्थरचट है और चाय पत्ती है, लौंग है, इलायची है, सौंठ पाउडर है, अदरक है, हल्दी है। तो ये जो है आपको सर्दी जुकाम के लिए काम आएगा। तो ज़रूरत के अनुसार इसमें हमने डाली है चाय पत्ती और दूध। तो जिनको खांसी जुकाम सर्दी की प्रॉब्लम होती है तो उनके लिए बेटर है, और बुखार के लिए भी आपको ये काम आएगा। सर्दी के लिए बहुत अच्छी रेसिपी है, एक मेडिसन भी कह सकते हैं आप। तो ये है दोस्तों आज का हमारा वीडियो। धन्यवाद।